के के साथ गुजारिश करता हूं। करामता के इस मजलिस का आगाज करें Yeah बहुत सारे भाई बैठे हैं मुझे ज़रा कन्नड़ परफेक्ट नहीं आता इसके लिए हिंदुस्तान है ज़रा हिंदी भी आप सुन लें मैं सारे मेहमानों का सबसे पहले कुर्ती तमाम जमात का और यहाँ के इमाम साहब का खास करके इसमाइल वालिकर साहब का तमाम बड़ों का हमें इस मौके पर हमारे तमाम लोगों का आप यहाँ पर बुलाकर स्वागत किए हैं बहुत इज्जत और ख़ुशी के साथ आपको यहाँ पर बुलाए हैं मैं तमाम कुर्ती की जमात का और इसमाइल भाई का और तमाम साथियों का ख़ास करके हज़रत मौलाना का हम दिल की गहराइयों से आपका इस्तेबाल भी करते हैं शुक्रिया भी अदा करते हैं वेलकम स्वागत भी करते हैं इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं वो बड़े ख़तरनाक हैं इस वक्त हमारी जो कैंडिडेट यहाँ पर खड़ी है लोकसभा की जो हमारे जेटी पाटिल साहब जिसको अपनी पुत्री तो यानी बेटी करके मान लिए हैं जो हम सबकी बेटी होने के नाते बहन भी है तो उसी के प्रचार के लिए और उसी के मुताबिक हमारे बीजापुर से ख़ास करके जो शिवानंद पाटिल साहब जिनको हम लोग बिड़गी के अल्पसंख्यात के लोग क्या काम कर रहे हैं उसकी अफ्सौरत करने के लिए जनाब मोहन कलाजगी साहब अब्दुलज्बार कलाकी साहब मुनीर भाई हमारे माशाड़कर साहब इनको निगरानी बनाकर और कोलार के ज़िम्मेदारों को भी निगरान बनाकर भेजे हैं हम हमारे मोहन फराजगी साहब को बताना चाहते हैं हमारे पूरे बिड़गी तालुके में तकरीबन अट्ठावन देहात हैं हात है जिसमें अलहमद ला सारे देहात में सारे मुसलमान उन मुसलमानों में जितने मसल के लोग हैं चाहे वो तबीयत तो जमात हो सुन्नी जमात हो अहजी जमात हो हम अपने मसल को एक तरफ रखकर सियासत के लिए कौम के लिए मुल्क के लिए और इलाके के अंदर अमन को बाकी रखने के लिए अलहद हम लोग सारे लोग सुन काम कर रहे हैं एक मैसेज आप हमारे लीडरों को पहुँचाए दूसरा यह है कि अलमदुल्ला हम लोग एम एल के इलेक्शन के अंदर भी ये सारे गांव वाले सारे जमात वाले सारे मुसलमान मिलकर 90 परसेंट हम लोग वोटिंग कराने का काम भी किए थे अलहमद इस मरतबा का जो लोकसभा का इलेक्शन है वो एम इलेक्शन से भी बड़ा चैलेंज का इलेक्शन है ये जो इलेक्शन है हमारे बड़ोरे का आर या पार ये इलेक्शन जो है वो हमारे संविधान को बचाने का इलेक्शन है ये इलेक्शन सी ए एन आर सी एन यन्� पी आर लो जिहाद पता नहीं हलाल झटका बहुत सारी चीजें हैं अगर ये हुकूमत दोबारा इकतेदार पर आ गई ये दो बार इकतेदार पर आए हैं और हमारे बागलपुर जिले के अंदर चार बार एम आया है गति अभी तक वो उसका चेहरा पार्लियामेंट में हमले को तो नहीं देखा आपने भी देखा होगा वो हमारे कौम के लिए हमारे जिले के लिए कोई भी बात नहीं किए लेकिन ये जो तो कैंडिडेट है ये जो हमारी सविता पाटिल जो बहन शिवानंद पाटिल की जो दुख्तरे नेक अख्तर बेटी है मैं दावे के साथ कहता हूं इसके चेहरे में और इसके बातों में और इनके बाद इनके इनके लिए कौम मुसलमानों के लिए जो दर्द और मोहब्बत हमने देखा है मैं अल्लाह के घर में खड़े होकर बोलता हूँ वो बहुत अजब चीज़ है तकरीबन जब पहली मुलाकात के लिए बिल्डि को सविता पाटिल हमारे पास आई तो बता रहे थे पंद्रह रोज़े उन्होंने रखा पंद्रह रोजे रखा और माशाल्लाह उनके जो बड़े भाई जो शिव शंकर पाटिल है वो बगदाद शरीफ भी जाकर आए हैं तो अलामा तवीर हाशमी साहब के साथ उनका सफर हुआ तो माशा जो शिवानंद पाटिल का जो घराना है ये जो कैंडिडेट का जो घराना है वो मुसलमानों के साथ दलित भाइयों के साथ सकलम लोगों के साथ वो बड़े हमदर्दी रखने वाले हैं इसके लिए वही हमदर्दी लेकर उनके प्रचार के लिए ये सारे डी के लीडर्स और ये सी भाई और हमारे बीजापुर की टीम आप पुलती जमात के पास हम लोग आए हैं आप तमाम लोगों से मैं गुजारिश करता हूँ कि सौ फीसद होटिंग इस वक्त मैं आपको जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ अलहमदल्ला पूरे भागलपुर जिले के अंदर हम लोग सविता पाटिल लोकसभा इलेक्शन के लिए काम कर रहे हैं ये जो पूरी टीम है अलहमदल के चार पांच टीम है लेकिन इसमें खास करके जना मोहिंद के साहब का कर साहब कल अचानक सविता पाटिल मैडम का फोन आया हमें कल साढ़े पाँच बजे हम लोग असर की नमाज पढ़े पौने छ बजे हमको फोन आया पौने आठ बजे हम लोग नरमुज में थे हालांकि हमें बागलपुर जिले के सारे तालुके मालूम है लेकिन नरगुंद दो क्षेत्र बीस बूथ है दो बूथ है और शहर में सोलह मस्जिदें हैं और उनके चौतीस जात है जनरल वहां पर एक लाख अठारह हजार वोट है मुसलमानों के अठारह हजार वोट हैं तो वहां पर भी हम लोग गए कल तकरीबन सौ डेढ़ सौ लोग जुड़े थे माशाकर साहब हमारी पूरी टीम वहां पर जनाबे डी मोकाशी साहब और बागलकोट के सारे मसल के लोगों को लेकर गए तो अलहमदिल्ला वहां पर भी बड़ा अच्छा काम हुआ मैं पत्थी के तमाम लोगों से गुजारिश करता हूँ कि इस मर्तबा का जो लोकसभा इलेक्शन है उसके अंदर सौ फीसद फजल की नमाज पढ़कर अव्वल वक्त में वोटिंग करने की फिक्र करें करेंगे इन और इसके अलावा हमारे बड़ों की तरफ से कुछ बातें हैं जो इसमें लोकसभा इलेक्शन के अंदर क्या काम करना है हमारे बड़ों ने सबसे पहले फरमाया मस्जिद को मरकज बनाकर वोटिंग के दिन नमाज फजर के बाद होटिंग की तरकीब दें एक काम दूसरा काम मुसलमानों तीसरा जो काम है मुस्लिम खातिन हमारी माँ बहनें हमारी बेटियाँ हमारे घर की जो बुजुर्ग औरतें हैं उनको भी होटिंग के लिए उनको भी बेदारी करने का काम करें इसके अलावा जुमा के अंदर भी वाक़ा आज अलहमदिल्ला कई मस्जिदों के अंदर पूरे जिले के अंदर पूरे सूबे के अंदर अलहमदिल्ला इसके मुताबिक ऐलाना भी हो रहे हैं दुआएं भी हो रहे हैं अल्लाह ताला के केमा को मस्जिदों के इमामों पर ला जजाय अता फरमाए और इसके साथ साथ मसाजिद अम्बा मसाजिदिम्मेदारान मसाजिदल कराम मशाइ निज़ाम अहल मदारस तलीमी इदारे फलाही तंजीमों के सरबरा और अपना दस्तूरी हक समझते हुए मुल्क को मिलत की फिक्र करते हुए सौ फीसद वोटिंग को मुमकिन बनाए उसके साथ-साथ वोट डालने के बाद जो वीवीपैट स्लिप है उसके मुताबिक भी गवाही करना जरूरी है सूबे कर्नाटक के है साहब इस्माल बिहार सूबे कर्नाटक के आपके में मैं बताना चाह रहा हूँ सूबे कर्नाटक के 31 जिले हैं हमारे कितने जिले भाई 31 31 डिस्ट्रिक्ट है हमारे उसके अंदर 240 तालुक के हैं हमारे 240 तालुक के अंदर पाँच हजार नौ सौ तिरपन ग्राम पंचायती है और तकरीबन पूरे सूबे में के करीब मस्जिद हैं तो अलहमद ये सारे मसाजिद को सटर बनाकर वोटिंग करने का काम किया जा रहा है और इसके अलावा आप लोगों से हमारी गुजारिश है हर तरह के लालच से बेनियाज होकर मुल्क को मिलत के खातिर हमें कोशिश करना है और उसके साथ बगैर शोर किए खामोशी के साथ इन तमाम जो बातें आपके सामने रखे हैं उसको अंजाम देने की गुजारिश है इसके अलावा आप लोगों से और एक हमारी गुजारिश है अल्लाह वाले बता रहे हैं कि भाई हमारा काम मुसलमानों का काम खाली वोट डालकर छोड़ना नहीं है एक गुजारिश उलमा और जय कराम और जो उम्र जाकर आए जो नमाज के पाबंद लोग हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि कुछ अल्लाह वाले कुछ अमल बताएं हमें

ताकि हमारे ऊपर जालिम हुक्मरान का मुसलत ना हो तो एक तो अमल हमें करना है दूसरा अमल हमारे बड़ों ने बताया कि रोजाना एक पारा कुरान पढ़ना अगर नहीं पढ़ना आता है तो कुरान को मोबाइल के अंदर डाउनलोड करके सुनना तो ये काम करेंगे इंशाल्लाह शाह तीसरा काम हमारे बड़ों ने फरमाया कि तीन रोजे ऐसा तो हर महीना तीन रोजे रखना सुन्नत है लेकिन इस इलेक्शन के अंदर तेरह चौदह पंद्रह ये जो हर महीना जो अयाम अभियास कहते हैं ये रोजे रखना भी सुन्नत है ये इसलिए रोजे रखना है ताकि जालिम हुक्मरानों के हुकूमत से अल्लाह हमारी और आपकी हिफाजत करे तो ये अमल ये करना है ये अमल हमें भी करना है हमारे घर के माँ बहने औरतों को भी इसकी तरजीब दिलाना है इसके अलावा हमारे बड़ों की तरफ से चौथी बात बताया गया कि हर फर्द पाँच सौ रुपए पानी के बोतल क्योंकि गर्मी के दिन चल रहे हैं आप कहीं भी सफर में जा रहे हैं तो आपके गाड़ी के अंदर दस लीटर पांच लीटर पानी के बोतल लेकर जाए और गैर मुस्लिमों को मुसलमानों को बुजुर्गों को बहुत सारे लोग रास्ते में खड़े रहते हैं पानी के पैसे रहते हैं उनको भी पानी पिलाने की फिक्र करे इसके अलावा बड़ों की तरफ से और एक अमल बात यह आई तीन किलो या पाँच किलो या सात किलो का अनाज का खाना बनाकर हर फर्द अपनी तरफ से अपने मोहल्ले और अपने इलाके के जरूरतमंद लोगों में तकसीम करें अल्लाह ताला इन तमाम को करते हुए हमें सौ फीसद होटिंग बनाकर मुसलमानों के अंदर इतफाक और इतफाक इत्तेहाद के साथ रहने के अला तोफ़ी कता फरमाए मिर्जा गालिब का एक शेयर कहकर मैं अपनी बात को खत्म करता हूँ नफरत की बात है नादावत की बात है मनू भाई नफरत की बात है नादावत की बात है मेरी तो मोहब्बत की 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 बात है, की तो तो की बात है। है। इस में आपस ये दुश्मनी, सोचो से

ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಮತ್ತು ಹಿಂದಿಯನ್ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಆತ್ಮೀಯ ಸಹೋದರರಾದಂಥ ಕನ್ನಪ್ಪರ ಹೊಳ್ಳಿಯವರೇ ಮಾಷಾಳ್ಕರ್ ಅವರೇ ಎಸ್ ಸಿ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಘಟಕದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂಥ ಅಭಿಷ್ರು ರಾಶಿಮ್ ಗೋಟೆ ಅವರೇ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ವಾಲರ್ ಅವರೇ ಅಕ್ತಾರ್ ಅವರೇ ನಲಾಂಗಿ ಅವರೇ ಯಾವತ್ತು ನನ್ನ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತ ಬಂಧುಗಳೇ ಇವತ್ತು ದೇಶದಲ್ಲಿ ಚುನಾವಣೆ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಪ್ರಜಾಪ್ರಭುತ್ವ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮತ್ತು ಸಂವಿಧಾನ ಹೊಳಿಬೇಕಾದ್ರೆ ನಾವು ರೈತರು ಮತ್ತು ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರು ನೇರವಾಗಿ ವಿಮಾನ ಮಾಡಿದ್ದ ಆಗಿರ್ಬೋದು ಇವನ್ನೆಲ್ಲವನ್ನು ಕೆಲವೊಂದಿಷ್ಟು ಖಾಸಗೀಕರಣ ಮಾಡಿ ಮೀಸಲಾತಿ ಅಂತ ಇವತ್ತು ಹತ್ತಿಕ್ಕಂಥ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇವತ್ತು ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಮಾಡಿ ಹೀಗಾಗಿ ನಾವು ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ಕೋತೀವಿ ನೀವೆಲ್ಲರಿಗೂ ವಿನಂತಿ ಜೋಡಿಸಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ಕೋತೀನಿ ಸಂಯುಕ್ತ ಪಾರ್ಟಿಲಿ ಒಳ್ಳೆಯ ಸಭ್ಯರ್ಥ ಎನ್ನು ಮಗಳು ಹಾಗೆ ಅನ್ನ ನನ್ನ ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಇಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಅವಕಾಶವನ್ನು ಪಟ್ಟಂಥ ಪಕ್ಷ ಯಾವ್ದಾಗಿದ್ರೆ ಅದು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷ ಹೀಗಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡಿಕೊಂಡು ಆ ವ್ಯಕ್ತಿಯನ್ನು ಆರಿಸ್ತಾರೋ ನಾವು ಶಕ್ತಿಯನ್ನ ಹೊರಗದು ಹೊರಗೆದುಕೋಣ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಮತ್ತು ಅಮಿತ್ ಶಾ ಅಂತ ಈ ಈ ದೇಶದಿಂದ ಈ ಅಥವಾ ಈ

嗯。Mm hmm. ಈ ಒಂದು ಪತ್ನಿ ಗ್ರಾಮದ ಪೂಜೇನೆಯ ಗುರು ಹಗಿ ನಾನು ಎರಡು ಮಾತುಗಳನ್ನು ಮುಚ್ಚಲಿಕ್ಕೆ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಏನಪ್ಪ ಅಂತಂದ್ರೆ ಈ ಎಲ್ಲ ಟಿವಿ ಮಾಧ್ಯಮಗಳಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತಾ ಮತ ಇದ್ದು ಯಾಕಿ ಜಿ ಒಂದು ಮುಸಲ್ಮಾನ್ ಮತ್ತು ದಲಿತರಿಗೆ ಸಮಾಜ ಭವನದಲ್ಲಿ ಅವನ್ನೆಲ್ಲ ಬಲಿ ಕೊಟ್ಟರೆ ಈ ಚುನಾವಣೆ ನಮಗ ಒಂದೇ ಅಂತ ಒಂದೇ ಈ ಚುನಾವಣೆ ನಮ್ಮೆಲ್ರದ್ದು ಒಂದೇ ಉದ್ದೇಶ ಏನಪ್ಪಾ ಅಂತಂದ್ರೆ ಸಂವಿಧಾನ ಅಕಸ್ಮಾತ್ ಏನಾದ್ರು ಅಂತ ಕೇಳುವಂತ ನಮ್ಗೆಲ್ರೂ ಒಳಗಾಗಲಿಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ದಯವಿಟ್ಟು ಈ ಒಂದು ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಾನ ನಮ್ಗೆ ಕಳಿಸ್ ಆ ವಿದ್ಯ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳು ಕಳಿಸ್ಕೊಟ್ಟಣ ಅಂತ ನಾವು ಗೊತ್ತಿದೆ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಶಿವಾನಂದ ಪಾಟೀಲ್ ಪುತ್ರಿ ಆಗಿರೋದ್ರಿಂದ ಅವರ ಸಂಬಂಧದಲ್ಲಿ ನಾನು ಸ್ವಲ್ಪ ಒಡನಾಟಿದ್ದವನು ಅವರು ಅತ್ಯಂತ ಮುಸಲ್ಮಾನರು ಮತ್ತು ದಲಿತರು ಕೂಡ ಎಷ್ಟು ಅನ್ಯ ಅನನ್ಯ ಭಾವನೆ ಆಧಾರ ಅಂತಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಟೈಪ್ ಅವರು ಅಂಥ ವ್ಯಕ್ತಿಯನ್ನ ನಾವು ಆರಿಸ್ಕೊಳ್ಸೋಣ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಹಿಂದೂ ಮತ್ತು ಮುಸಲ್ಮಾನವ್ರನ್ನ ರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡುವಂಥ ಶಕ್ತಿ ಆ ಹೆಣ್ಮಗಳಲ್ಲಿ ಇದೆ ಅಂತ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಬಯಸ್ತೇನೆ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇವನ್ನ ನೋಡ್ತೀವಿ ಅಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೂ ಎಷ್ಟೋ ಗಾಂಧಿಗಳು ಮಾಡಿಸ್ತಾ ನಾವು ಹೋಗಿ ಅವ್ರದ್ದೇನು ಉದ್ದೇಶ ಅಂದರೆ ಹಿಂದೂ ಮತ್ತು ಮುಸಲ್ಮಾನ ಬಗ್ಗೆ ಕಲೆ ಕ್ಯಾ ಕರೆ ಕೊಡೋದು ಅಂದ್ರೆ ನೀವು ನಾವು ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದಾಗಬೇಕು ಒಂದಾಗಿ ನಾ ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ ಅವತ್ತು ಈಗೇನು ಏಳನೇ ತಾರೀಕಿಂದ ಏನು ಚುನಾವಣೆ ನಡೀತೈತಿ ಆ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಸಹೋದರಿಯರು ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮರು ಎಲ್ಲೇ ಹೋಗಿರ್ತಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲರನ್ನೂ ಕರಿತಾರು ಅಂತ ಒಂದು ತಾವು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಒಂದು ಊಟನೂ ನಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಸಮಾಜದ್ದು ಯಾವೂ ಉಳಿಬಾರದು ಎಲ್ಲ ನೂರಕ್ಕೆ ನೂರು ಊಟನ ನಾವು ತಂದು ಆ ಇರುವಂತ ಕೆಲಸ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಹಿರಿಯರು ಮಾಡಬೇಕಂತ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಹೊರತು ವಿನಂತಿಯಿಂದ ನಾನು ಕೇಳ್ಕೊಬಿ ಈ ಕೇಳಿ ನನ್ನನ್ನು ಎರಡು ಮಾತನ್ನು ಆಟಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿ ಕಟ್ಟಬೇಕಂತ ಎಲ್ಲ ನನ್ನ ಹಿರಿಯರಿಗೆ ಹೊಂದಿಸಿ ನನ್ನ ಎರಡು ಮಾತಿಗೆ ವಿರಾಮ ನಮ್ಮ ನಡತೆ ಯಾಕ ಅಂತ ಕಾದಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಸರ್ ಪಾಟಿ ಸರ್ ಬಿ ಪಾಟಿ ಸರ್ ಆದರೆ ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಸುವಾನ ಪಾಟಿ ನಮ ಕೈ ಮುಂದೆ ನಂದನದ ಆದಂತ ಆದರೆ ನಮ್ಮ ಒಂದು ಜೀವನ ನಾವು ಇರಬೇಕು ಈಗ ನಮ್ಮ ಡಿ ಸಗಣ ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ನಮ್ಮ ಸ್ಮಾರ್ ವಾಲಿಗಾರ್ ಸರ್ ಒಂದಾದ ತಮ್ಮ ಅಸೀಗಳಂತ ಹೇಳಿ